व्हाट्सअप गाइस, दिस इज़ अनिकेत एंड यू आर वाचिंग व्लॉग टीवी। तो गाइस, अभी थोड़े दिन पहले मैंने अपने लिए एक नया फ़ोन लिया था जो है वीवो का Z1 Pro। वैसे तो मैं इसको एक हफ़्ते से यूज़ कर रहा हूँ और मतलब मैंने फ़र्स्ट डे जिस दिन इसकी सेल थी 11th जुलाई, उसी दिन मैंने इसको मंगवा लिया था और ये मेरे पास 17th को आ गया था और 17th से मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ। तो मैंने काफ़ी कुछ यूज़ करा है, बाकी अनबॉक्स करते हैं उसके बाद देख। वैसे तो मैंने इसको खोल लिया है पर वीडियो के लिए मैं इसको दोबारा पैक करके दोबारा अनबॉक्स कर रहा हूँ। तो इसके मेन हाइलाइट्स इसके पीछे लिखे हैं जो है स्नैपड्रैगन 712, 32 मेगापिक्सल इन डिस्प्ले कैमरा, 5000 mAh बैटरी विद 18 वॉट फास्ट चार्जिंग और AI ट्रिपल कैमरा जो है 16, 8 और 2 विद अ फ्लैश लाइट। मेरे पास जो वेरिएंट है वो है 4GB रैम प्लस 64GB इंटरनल स्टोरेज। इसमें प्राइसिंग वैसे 5990 लिखी है पर इसकी एग्जैक्ट प्राइस है 14,990 रुपीज़। मैंने इसको फ्लिपकार्ट से मंगवाया था और जैसे कि मैंने बताया कि मैंने इसको पहले ही अनबॉक्स कर लिया था। तो इसके ऊपर एक प्लास्टिक शीट के साथ कवरिंग आती है और यहाँ पे ये सील ब्रेक नहीं हुई होती। याद रखें, अगर ये सील ब्रेक हो तो फ़ोन को एक्सेप्ट ना कीजिए। आओ इसको खोलते हैं अब। सबसे ऊपर हमारे को देखने को मिल जाता है हमारा बिल जो कि है 14,990 रुपीज़ का। ये फ्लिपकार्ट की तरफ से बिल है। इसके ऊपर देखने को हमारे को मिल जाता है इसके अंदर एक प्लास्टिक का केस जो कि बहुत मतलब ठीक सही है, ज़्यादा ख़ास नहीं है। और यहाँ पे मिल जाता है वारंटी कार्ड और साथ में यूज़र मैनुअल जो किसी काम की नहीं होती। यहाँ देखने को हमारे को मिल जाता है हमारा फ़ोन जो कि सोनिक ब्लू कलर में है। वैसे तो मैंने इसमें स्क्रैच लगा दी है पर ये इसमें प्रोटेक्शन शीट है, ये स्क्रीन पे नहीं है, प्रोटेक्शन शीट है। तो इसको हम ज़रा साइड में रख के और देख लेते हैं क्या क्या है। ये इसके ऊपर कवर आता है फ़ोन के ऊपर लगा हुआ। ये है सिम इजेक्टर टूल। इसके अंदर हमें देखने को मिल जाते हैं हमारे ईयरफोन्स। ज़्यादा कोई प्रोवाइड भी नहीं करता पर वीवो प्रोवाइड कर रहा तो बहुत अच्छी बात है। इसके साथ हमें देखने को मिल जाती है थोड़ी सी स्टिकर्स जिसमें फ़ोन की IMEI कोड्स वगैरह लिखे हैं। इसके साथ हमें देखने को मिलता है यहाँ पे 18 वॉट का फास्ट चार्जिंग अडेप्टर। और एक सबसे जो ख़ास बात नहीं है कि ये है, इसमें मिलती है हमें माइक्रो USB केबल। टाइप C नहीं मिल रहा है आज के ज़माने में, तो टाइप C नहीं दे रहे, मतलब क्या ही कर रहे हैं वो वाले। पर ठीक है जो भी है, बस यही है बॉक्स कंटेंट्स। अब हम ज़रा बॉक्स कंटेंट्स को साइड करके अपने मेन यूनिट पे आते हैं। तो जैसे कि मैंने इसको काफ़ी यूज़ कर लिया है तो मैंने तो इसको बूट करके रखा है और मैं इसको काफ़ी दिनों से यूज़ भी कर रहा हूँ। बॉडी ओवरव्यू देख लेते हैं। इसमें हमें जो इन डिस्प्ले कैमरा मिलता है वो इसकी स्क्रीन को बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाता है। इसके पीछे हमें 3 कैमरा देखने को मिलते हैं जो कि है 16 मेगापिक्सल, 8 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल। साथ में एक फ्लैशलाइट और फिंगरप्रिंट सेंसर है और नीचे की साइड वीवो की ब्रांडिंग है सिर्फ। और इसके हम जो लेफ़्ट साइड पे देखें तो हमें एक गूगल असिस्टेंट का एक अलग से बटन मिलता है और बाकी साइड पूरी क्लीन है, ऊपर पूरा क्लीन है। यहाँ पे एक ईयर पीस दिया गया है। साइड पे हमें मिलते हैं वॉल्यूम रॉकर्स, एक पावर बटन और नीचे वाली साइड में हमारे को एक हेडफोन जैक मिलता है, एक चार्जिंग पोर्ट मिलता है और स्पीकर ग्रिल्स मिलते हैं और नॉइज़ कैंसिलेशन वाले सेंसर्स मिलते हैं। तो कैमरे पे अगर हम ध्यान दें तो कैमरे में इसके काफ़ी सारे मोड्स हैं। मैंने थोड़ी पिक्चर्स क्लिक कर रखी है, वो आप देख लो पहले। और वीडियो सैंपल आपको अगली वीडियो में देखने को मिल जाएगा क्योंकि नेक्स्ट वीडियो मैं इसी से शूट करूँगा। इसमें हमें फन टच OS देखने को मिलता है। इसमें एंड्रॉयड वर्जन 9 पाया है। प्रोसेसर इसका 2.3 गीगाहर्ट्ज़ स्नैपड्रैगन 712 ऑक्टा कोर है और इसमें इसकी फ़ोन की स्पीड बहुत ही तेज़ है। बिल्कुल इसमें लैग बिल्कुल देखने को नहीं मिलता हमें। मैं इसको काफ़ी दिनों से यूज़ कर रहा हूँ तो मेरे को तो लैग बिल्कुल देखने को नहीं मिला। मैं PUBG खेलता हूँ। बैटरी बैकअप बहुत अच्छा है इसका, पूरे दिन का बैटरी बैकअप देता है। वैसे तो मतलब अगर कोई हैवी यूज़र है तो उसको तो ज़्यादा से ज़्यादा
7 घंटे 10 मिनट इतने का ही बैकअप मिलेगा। जैसे मैं थोड़ा लाइट यूज़र हूँ, मेरा बहुत हैवी यूसेज नहीं है फ़ोन का, तो फिर मेरे लिए तो ये पूरे दिन चल। कल जब मैंने इसको चार्ज किया था तो मैंने अराउंड सुबह के 6 बजे चार्ज 100% किया था, और उसके बाद मैंने कल रात के 12 बजे के आसपास मैंने इसको चार्जिंग पे लगाया, और तब भी इसमें 12% बैटरी बची हुई थी। तो मतलब बैटरी बैकअप तो आपको बहुत अच्छा दिखता है इसमें। बात करें अगर हम इसके डिस्प्ले की, तो 6.53 इंचज़ का डिस्प्ले देखने को मिलता है हमें इसमें, कि गोरिल्ला ग्लास नहीं है। पर मैंने जितने भी इसके रिव्यू देखे, इस टेस्ट देखे और इसके ड्रॉप टेस्ट देखे, जितने भी सब में ये पास हुआ है, किसी में इसमें क्रैक वगैरह या कुछ नहीं आया। बस इसमें एक ही चीज़ है कि ये स्क्रैच प्रूफ नहीं है, इसमें स्क्रैच बहुत आसानी से पड़ रहा है। तो इसमें प्रिकॉशंस लेने की ये ज़रूरत है कि इसमें बैक में आप कवर लगा के रखें, आगे आप गोरिल्ला ग्लास डलवा लीजिए। स्क्रैच लगने के कहीं चांसेस है, तो इसमें आराम से स्क्रैच लग सकते हैं। और इसमें सिर्फ एक ही टेस्ट में पास नहीं हुआ है, जो है डिस्टोरेशन टेस्ट होता है, जो ऐसे करके बेंड करना होता है इसको इधर उधर, सिर्फ उसमें इसकी स्क्रीन पे इफेक्ट पड़ा था। बाकी इसमें बेंड टेस्ट में इसमें कहीं इफेक्ट नहीं पड़ा था, ना ही इसके वॉल्यूम रॉकर या फिर कोई भी चीज़ बाहर को निकली थी या स्क्रीन इसकी बाहर को निकली थी। मैंने कल ही देखा है सब कुछ, और बाकी फ़ोन बहुत बढ़िया है इसमें। पर ये है कि ये स्क्रैच प्रूफ नहीं है, प्लास्टिक की बॉडी है और इसमें स्क्रैच आसानी से लग सकते हैं। जो इसकी सिम ट्रे है, जो इस साइड हमें सिम ट्रे देखने को मिलती है, वो भी पूरी प्लास्टिक की है। वो एक हाइब्रिड सिम ट्रे है जिसमें हम 2 सिम प्लस एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं, जिससे स्टोरेज की बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं होगी। तो अगर आप 64 GB वाला वेरिएंट भी लेते हैं तो आपको स्टोरेज की कोई टेंशन करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप इजीली एक मेमोरी कार्ड डाल के अपनी स्टोरेज को एक्सपेंड कर सकते हैं। बाकी मैं इसके ऊपर कोई टेस्ट तो नहीं कर सकता, क्योंकि मेरे पास तो सिर्फ एक ही फ़ोन है। बाकी जो रिव्यू यूनिट होते हैं वो अलग बात है, ये मैंने अपने आप परचेज़ किया है। मैं कोई रिव्यू चैनल नहीं हूँ, मैं अपने बस व्लॉग चैनल से हट के एक बार रिव्यू कर रहा था कि हाँ मैंने एक नया फ़ोन लिया है, तो फिर दिखाना तो बनता ही है, क्योंकि अब मैं इससे शूट करूँगा अपना सारे वीडियोज़ वगैरह। क्योंकि ऐसा मैं कैमरा तो यूज़ करता नहीं हूँ, मैं अपना पहले पुराना वाला फ़ोन यूज़ करता था, जिसके साथ मैं अभी शूट कर रहा हूँ, जिसको मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। अभी इस वाले फ़ोन से शूट कर रहा हूँ, जो कि मेरा पुराना फ़ोन है, सैमसंग S6Edge कि इसका प्रोसेसर बहुत फास्ट है। मैंने PUBG को भी फुल रेजोल्यूशन पे चलाया था, तो मतलब ज़्यादा हीटिंग प्रॉब्लम भी नहीं है इसमें। हीटिंग प्रॉब्लम मैंने सिर्फ देखी अगर मैं ज़्यादा ओवर यूज़ कर रहा हूँ इसको सनलाइट में, या फिर ओवर यूज़ कर रहा हूँ जिससे इसका टेम्परेचर 80 डिग्री के आसपास जा रहा है, तो फिर इसकी स्क्रीन पे ब्लैक से दाग पड़ रहे हैं, ब्लैक होने लग जाता है यहाँ से सारा जी। और वो शायद टेम्परेरी हो, शायद परमानेंट हो, कुछ पता नहीं है। कई बार वो हट भी जाता है, कई बार ना भी हट। इसमें आपको कोई नोटिफिकेशन नहीं आएगी, क्योंकि मैं कल ही रिव्यू देख रहा था तो उसमें मैंने देखा कि सारे फ़ोन्स में एक नोटिफिकेशन आ रही थी कि डिवाइस ओवर हीट हो रहा है। इसमें कोई नोटिफिकेशन नहीं आई। ये 80 डिग्री भी क्रॉस कर गया था, फिर भी इसमें कोई नोटिफिकेशन नहीं है। इसमें तो इसका थोड़ा वेट थोड़ा भारी है, थोड़ा सा भारी है। ऑर्डिनरी फ़ोन से थोड़ा सा, मतलब ज़्यादा नहीं तो 5 से 7 ग्राम भारी हो। मेरा जो ये जिससे मैं शूट कर रहा हूँ फ़ोन, इसमें तो सिर्फ बैटरी प्रॉब्लम थी, वरना ये फ़ोन मेरे लिए अभी तक बेस्ट था। इसमें सिर्फ बैटरी प्रॉब्लम आई, क्योंकि उसकी वजह से मैं अपने शूट्स को डिले करता रहता था, और यही वजह से अभी मैं इतने टाइम से वीडियोज़ नहीं डालता था। जो क्योंकि मेरे पास पावर बैंक की भी थोड़ी प्रॉब्लम हो गई थी, मेरा पावर बैंक भी ख़राब हो गया था। तो फिर मैंने सोचा जब नया फ़ोन ही लेना है तो फिर पावर बैंक क्यों लेना। फिर मैंने अब नया फ़ोन ले लिया। अब मैं ट्राई करूँगा कि मैं रेगुलर व्लॉग्स डालूँ। थैंक यू गाइस फॉर वॉचिंग। आज की वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही। आज सिर्फ मैंने अपना फ़ोन वगैरह दिखाया जो मैंने लिया था। अगर आपको पसंद आया तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। ये वाली वीडियो मेरा थोड़ा रेगुलर वीडियो से हटके था, तो इसको भी मैं कंसीडर करता हूँ एज अ डेली लाइफ। तो फिर मैंने थोड़ा सा ट्राई किया कि हाँ मैं भी अनबॉक्सिंग करके देखता हूँ। वैसे मेरे को आती तो है नहीं, क्योंकि ये तो मेरी पहली अनबॉक्सिंग थी, लाइफ की पहली अनबॉक्सिंग थी मेरी। तो फिर मैंने ट्राई किया, बाकी ठीक कैसा था नहीं था वो मेरे को कमेंट सेक्शन में रिव्यूज़ ज़रूर दीजिए। अब से मैं ट्राई करूँगा डेली व्लॉग्स डालने के लिए। तब तक के लिए बाय बाय।